किसी की चप्पल ये तो यार जब 12 बजे तक ऑफिस नहीं पहुंचे जिस हिसाब से जब हम यहाँ पे खड़े हुए हैं यार वो आगे तेरा दिमाग खराब है। ये देखिए यहाँ पे स्विमिंग पूल बना हुआ है। फोन भी बंद हो गया। शबनम इज लाइव हैं क्या आपको हमारी पति कैंसिल कर गया क्या नहीं बेटे वो उसका वीडियो वो बच्ची का और शिट ये हम यहाँ पे खड़े होके क्या कर रहे हैं वैसे वेस्टिंग टाइम यार हटो मैं सर को फोन करने वाली हूँ सर मेरे को ले जाओ फोन ये सारे फंसे हुए हैं यहाँ पे नहीं और क्या तो ये कैसे फंस गए गाड़ियाँ रुक गई हैं पानी में चल नहीं रही होनी जा तू भी हो जा लाइव सॉरी मेरी मार गया तू भी तो टिक्की दी सड़ी सड़ी एक बार तू भी ये नहीं जाने लानी पारी तो क्या बोलूं मैं कहाँ जा रही हूँ क्या जा रही है घूमने जा रही थी पानी में स्यापा करती है ये क्या हो गया पानी पानी हो गया चंडीगढ़ देखिए बाढ़ आ रही है तो हमारे तो आ नहीं रही तेरी आ रही है मधुर आवाज चलो यार घूमने चलते हैं चलो पर यार वो माया सारा ऑफिस कुछ नहीं चलो यार मुझे ऑफिस के जाते हैं पैसों के लिए सब वो माया छोड़ दो तुमको पंटा है तो तक करे ऑर्डर चला डिप भरो चलो डिप भरो और लगा रहा हमारे लगाते हो धान तो बंद होने लगा धान और ऊर में क्या डिफरेंस है मतलब वो एक ऊर लगाते हैं एक वैसे करते हैं मुझे खाने यार ये सारे कितने फ्री हैं सारे देख हम लोग क्या करें हम गलत जगह पे खड़े हुए हैं वैसे ऑटो उधर से जा रहे हैं कोई देखना यार ये क्या हो जा रहा है आपकी चप्पल वो आ गई किसकी फेसबुक हैड स्टॉप